नमस्कार मेरे गीक साथियों, मैं हूं लोकनाथ और आज का एपिसोड जो है बहुत ही खास होने वाला है, बहुत ही दिलचस्प होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज वो वाला एपिसोड है जहां आप सब ने बहुत बेसब्री से इंतजार किया था। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे सीधे सीधे, ना लाग ना लपेट, कि 2000 रुपए के अंदर या 2500 रुपए के अंदर आपके लिए कौन सा बेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड हो सकता है। दोस्तों आज हमारे पास है 3 बेहतरीन अमेजोन में बिकने वाले कीबोर्ड्स। सबसे पहले रेडगियर का शैडो ब्लेड, दूसरे नंबर पे एंटी स्पोर्ट्स का MK3400 V2W और तीसरे नंबर पे है कॉस्मिक बाइट का CVG के 16 फायरफ्लाई। तो आइए दोस्तों जानते हैं इन तीनों मैकेनिकल कीबोर्ड के आपस की टक्कर की बात टेक बॉक्स हिंदी के साथ। और दोस्तों इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हो तो प्लीज हमारे इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो और नोटिफिकेशन को कर लो ऑल पे, ताकि जब भी कोई हमारा नया वीडियो आए सबसे पहले वीडियो आपको मिल जाए। साथ ही दोस्तों हमने आज के एपिसोड को 10 भागों में बांट दिया है और साथ ही हर एक कैटेगरी में हमने हर कीबोर्ड को एक पॉइंट दिया है हर प्लस पॉइंट प्रोजेक्ट करने के लिए, ताकि इस एपिसोड के खत्म होने तक आपको क्लियर हो जाए कि आपके लिए बेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड कौन सा रहने वाला है। तो दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले इन तीनों ही कीबोर्ड्स के पैकेजिंग और बॉक्स कंटेंट से। तो दोस्तों सबसे पहले नजर डालें अगर रेडगियर शैडो ब्लेड MK853 मैकेनिकल कीबोर्ड के रेड एंड ब्लैक पैकेजिंग पर, तो दोस्तों बॉक्स के सामने की तरफ प्रोडक्ट हाईलाइट और क्लिकी ब्लू स्विच को प्रमुखता से डिपिक्ट किया गया है। वहीं बैक साइड पर एलोबोरेटेड प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन देखने को मिल जाता है। वहीं पैकेजिंग कंटेंट में मैकेनिकल कीबोर्ड के अलावा एक यूजर मैनुअल, एक की कैप रिमूवर, एक रेडगियर का स्टिकर और सरप्राइजिंगली एक डिटैचेबल रिस्ट रेस्ट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। जहां तक रिस्ट रेस्ट के क्वालिटी का सवाल है तो दोस्तों ये एक प्लेन प्लास्टिक बिल्ट रिस्ट रेस्ट है, पर फिर भी जिस बजट के अंदर ये कीबोर्ड अमेजोन में अवेलेबल है उसमें कंपनी का पैकेजिंग में रिस्ट रेस्ट इंक्लूड करना काफी इंप्रेसिव है और रिस्ट रेस्ट इजीली लाइट प्रेस से ही अटैच हो जाता है। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट कीबोर्ड एंटी स्पोर्ट्स MK3400 V2W के पैकेजिंग पर, तो दोस्तों यहाँ पर ब्लू और ब्लैक कलर की पैकेजिंग हमें देखने को मिलती है, जिसके फ्रंट साइड में काफी इंटरेस्टिंगली वर्ल्ड ऑफ वॉरशिप गेम थीम को डिपिक्ट किया गया है। दरअसल एंटी स्पोर्ट्स ने इस कीबोर्ड को वर्ल्ड ऑफ वॉरशिप गेम के साथ कोलैबोरेशन में निकाला है, जहां पर यह स्पेशल एडिशन कीबोर्ड हमें देखने को मिल जाता है। साथ ही कंपनी इस कीबोर्ड के साथ 1000 रुपए मूल्य का फ्री गेम कूपन भी दे रहा है। पैकेजिंग के बैक साइड पर कीबोर्ड का फुल फीचर और स्पेसिफिकेशन प्रोजेक्ट किया गया है। बात करें अगर बॉक्स कंटेंट की, तो दोस्तों कीबोर्ड के अलावा एक वारंटी कम मैनुअल कार्ड, एक थैंक यू लेटर फ्रॉम नन अदर देन द कंपनी इटसेल्फ एंड ₹1000 वर्थ ऑफ वर्ल्ड ऑफ वॉरशिप गेम कूपन देखने को मिल जाता है। और जब हमने इस कूपन कोड को अप्लाई करने की कोशिश की तो हमें पता चला कि ये कूपन खाने के कम और दिखाने के दांत ज्यादा है, क्योंकि इस कूपन को अप्लाई करने पर आई डोंट नो व्हाई, पर हर बार एक एरर मैसेज दिस कूपन कांट बी अप्लाइड देखने को मिला। और अब अगर हमसे कुछ गलती हो रही है और इसके बारे में अगर आपको ज्यादा नॉलेज है तो काइंडली हमें नीचे कमेंट में लिख के बताइए कि हम कहां पर गलती कर रहे हैं। बात करें अब अगर कॉस्मिक बाइट CVG के 16 फायरफ्लाई मैकेनिकल कीबोर्ड के पैकेजिंग की, तो दोस्तों यहाँ पर ऑल ब्लैक बॉक्स पैकेजिंग देखने को मिलता है, जहां पर सामने की तरफ मैकेनिकल कीबोर्ड का एस्थेटिक्स और पीछे एलाबोरेटेड प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाता है। बॉक्स कंटेंट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर कीबोर्ड के अलावा कुछ भी और एक्स्ट्रा देखने को नहीं मिलता, ना ही कोई यूजर मैनुअल और ना ही कोई एक्सेसरीज, जो कि काफी अफसोसजनक है। और अब अगर हम इन तीनों कीबोर्ड्स को पैकेजिंग के अनुसार पॉइंट्स दें तो दोस्तों रेडगियर शैडो ब्लेड को मिलता है 2 पॉइंट, एंटी स्पोर्ट्स MK3400 V2W को मिलता है 1 पॉइंट और कॉस्मिक बाइट CVG के 16 को किसी भी एक्सेसरीज या किसी भी तरह के डॉक्यूमेंटेशन के अभाव में मिलता है 0 पॉइंट्स। नाउ कमिंग टू डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी, रेडगियर शैडो ब्लेड में टॉप लेयर मेटल की और बॉटम लेयर प्लास्टिक की देखने को मिल जाती है, जो कि कीबोर्ड को डेफिनेटली ड्यूरेबल बनाने वाली है। कीबोर्ड के नीचे प्रॉपर रबराइज्ड एक्सटेंडेड फुट भी देखने को मिल जाता है। सबसे अच्छी बात रेडगियर शैडो ब्लेड में वायर मैनेजमेंट के लिए प्रॉपर ग्रूविंग भी देखने को मिल जाती है, जो कि अगेन इस कीबोर्ड को आपके डेस्क में एक नीट लुक दिलाने में सहायक होने वाली है। ओवरऑल 1.3 kgs का ये कीबोर्ड डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी में अच्छा है और इसका डिस्टिंक्टिव ग्लोइंग डायल नॉब डेस्क पर काफी अट्रैक्टिव लगता है, जो कि कई सारे पोटेंशियल बायर्स को डेफिनेटली अपनी तरफ खींचने वाली है। वहीं बात करें अगर एंटी स्पोर्ट्स के MK3400 V2W की, तो दोस्तों यहाँ पर इस कीबोर्ड में टॉप पैनल मेटल का देखने को मिल जाता है, बैक पैनल प्लास्टिक का देखने को मिल जाता है। साथ ही रेडगियर शैडो ब्लेड की तरह ही इसमें भी अच्छे वायर मैनेजमेंट के लिए प्रॉपर केबल ग्रूविंग भी देखने को मिल जाती है। साथ ही फुट्स पर रबर कोटिंग भी देखने को मिल जाती है। और अगर ओवरऑल एस्थेटिक्स की बात करें तो दोस्तों ये कीबोर्ड जो है क्लासिक लुक में आती है। कीबोर्ड के साइड पैनल के LED लाइट्स इसे डिस्टिंक्टिव लुक देते हैं, जो कि अगेन इस 850 ग्राम्स के कीबोर्ड को एस्थेटिक रूप से लेवल अप करता है और आपके डेस्क पर यह डेफिनेटली बेहद ही अच्छा लगने वाला है। बात करें अब अगर नेक्स्ट कीबोर्ड कॉस्मिक बाइट CVG के 16 फायरफ्लाई के बिल्ड क्वालिटी की, तो दोस्तों यहाँ पर 758 ग्राम्स का ये कीबोर्ड भी अपर पार्ट मेटल के साथ लेकर आता है और बॉटम में प्लास्टिक बॉडी देखने को मिल जाती है।
ये कीबोर्ड पिछले दोनों ही कीबोर्ड से कंपैरेटिवली रिजिड और सॉलिड इन हैंड फील देता है। कीबोर्ड 87 कीज के कॉम्पैक्ट फॉर्म फैक्टर के साथ आता है और साथ ही इस कीबोर्ड में कोई भी केबल ग्रुप्स देखने को नहीं मिलता, बल्कि इसका केबल कीबोर्ड के राइट साइड से निकलता है, जो कि अगेन आपके डेस्क पर बेहद ही नीट लुक के साथ बैठता है। बात करें अब अगर डिजाइन की, तो दोस्तों बेहद ही कॉम्पैक्ट और रॉक सॉलिड फील देने वाला ये कीबोर्ड पर्सनली मुझे बाकी दोनों कीबोर्ड से कंपैरेटिवली बेहतर लगा। और दोस्तों क्योंकि ये जो डिजाइन का मामला है, ये क्योंकि हर बदलते नजरिए के साथ बदलता रहता है, इसलिए मुझे यहाँ लगता है कि एक काम करो आप लोग, आप यहाँ पे वीडियो 2 मिनट के लिए पॉज कर दो और नीचे मुझे कमेंट पे बताओ कि आपका पसंदीदा कीबोर्ड लुक वाइज, सिर्फ लुक वाइज या एस्थेटिक वाइज कौन सा लगा। और मुझे तीनों का रेटिंग भी बताओ कि आप अगर 10 में से पॉइंट दोगे तो हर कीबोर्ड को कितना कितना पॉइंट देना चाहोगे। बहरहाल मैं पर्सनली रेडगियर शैडो ब्लेड और एंटी स्पोर्ट्स MK3400 V2W को एक पॉइंट देना चाहूंगा और कॉस्मिक बाइट CVG के 16 फायरफ्लाई को 2 पॉइंट दूंगा, जस्ट बिकॉज ऑफ इट्स कॉम्पैक्ट साइज एंड इट्स इन हैंड रिजिड एंड सॉलिड फील। इसी के साथ रेडगियर के कुल हो गए 3 पॉइंट, एंटी स्पोर्ट्स के हो गए 2 पॉइंट और कॉस्मिक बाइट के भी हो गए 2 पॉइंट्स। बात करें अब अगर इन तीनों कीबोर्ड्स के की कैप्स की, तो दोस्तों यहाँ पर तीनों ही कीबोर्ड्स के की कैप्स का ओरिएंटेशन सस्पेंडेड रखा गया है और तीनों ही कीबोर्ड्स के की कैप्स डबल इंजेक्शन मोल्डेड ABS प्लास्टिक के बने हुए हैं। पर इन तीनों ही कीबोर्ड्स में सबसे बड़ा अंतर जो देखने को मिलता है वो है इनके की स्विच सिस्टम्स की। हालांकि इन तीनों ही कीबोर्ड्स में ब्लू मैकेनिकल स्विचेस यूज हुआ है, जहां रेडगियर शैडो ब्लेड और एंटी स्पोर्ट्स MK3400 V2W में हमें किसी भी रेप्यूटेड कंपनी के स्विचेस का जिक्र नहीं मिलता है, वहीं कॉस्मिक बाइट CVG के 16 में ओटेमो ब्लू स्विचेस का यूज हुआ है। साथ ही तीनों ही कीबोर्ड में आइडेंटिकल नंबर और अल्फाबेटिक फॉन्ट्स देखने को मिल जाता है और तीनों ही कीबोर्ड्स 50 मिलियन स्ट्रोक्स लाइफ स्पैन का दावा भी करते हैं। कुल मिलाकर 104 कीज के रेडगियर शैडो ब्लेड और एंटी स्पोर्ट्स के MK3400 V2W को हम एक पॉइंट देंगे और 87 कीज के कॉम्पैक्ट कीबोर्ड कॉस्मिक बाइट CVG के 16 फायरफ्लाई को हम ओटेमो स्विच यूज करने के लिए 2 पॉइंट्स देना चाहेंगे। नाउ कमिंग टू फोर्थ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, यानी कि इन तीनों ही कीबोर्ड्स की फंक्शनलिटी की बात करें, तो दोस्तों यहाँ पर रेडगियर शैडो ब्लेड फ्लाइंग कलर से आगे बढ़ जाने वाला है, क्योंकि हालांकि ये तीनों ही कीबोर्ड्स में विंडोज लॉक बटन और मल्टीमीडिया हॉटकीज देखने को मिल जाती है, पर रेडगियर के शैडो ब्लेड में मीडिया वॉल्यूम कंट्रोल और मीडिया प्ले पॉज करने के लिए डेडिकेटेड ग्लोइंग LED नॉब देखने को भी मिल जाता है, जो कि विंडोज, मैक, लिनक्स किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर सीमलेसली काम करता है। रेडगियर शैडो ब्लेड से मीडिया वॉल्यूम इंक्रीज या डिक्रीज करने के लिए नॉब को रोटेट करना होगा और मीडिया प्ले पॉज करने के लिए नॉब को लाइट प्रेस करना होगा। साथ ही रेडगियर के मीडिया हॉटकीज को की कैप्स पर बेहद ही क्लियरली डिपिक्ट किया गया है और रेडगियर शैडो ब्लेड ऑल की एंटी घोस्टिंग के साथ भी आती है। सबसे मजे की बात, रेडगियर शैडो ब्लेड में यूजर को इनबिल्ट डिफरेंट गेमिंग मोड्स भी देखने को मिल जाता है। फॉर एन एग्जाम्पल, यूजर चाहे तो फंक्शन +1 बटन को दबाकर कार रेस प्रोफाइल को एक्सेस कर सकता है, वहीं फंक्शन +2 से PUBG प्रोफाइल, फंक्शन +3 से CS:GO प्रोफाइल, फंक्शन +4 से लीग ऑफ लीजेंड प्रोफाइल, फंक्शन +5 से डोटा प्रोफाइल और फंक्शन +6 से कॉल ऑफ ड्यूटी वॉरजोन के प्रोफाइल को इजीली एक्सेस किया जा सकता है। अब इसे कहते हैं एक ऑसम फीचर वाला कीबोर्ड। नाउ कमिंग टू एंटी स्पोर्ट्स MK3400 V2W पर, तो दोस्तों इस कीबोर्ड में भी विंडोज लॉक बटन और मल्टीमीडिया हॉटकीज देखने को मिल जाती है, पर अनफॉर्चुनेटली इस कीबोर्ड के कीकैप्स में दूसरे अन्य कीबोर्ड्स की तरह हॉटकीज को जैसे कि वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन, प्ले पॉज एक्सेट्रा प्रिंटेड देखने को नहीं मिलता, जो कि यूजर को डे टू डे यूसेज पर प्रॉब्लमेटिक लग सकती है। सेकेंडली, MK3400 V2W में ऑल की एंटी घोस्टिंग के बजाय केवल 26 की के अंदर ही एंटी घोस्टिंग देखने को मिलता है। साथ ही कीबोर्ड में कोई गेम प्रोफाइल भी देखने को नहीं मिलता। बात करें अब अगर कॉस्मिक बाइट CVG के 16 की, तो दोस्तों यहाँ पर कीबोर्ड भी विंडोज लॉक बटन और मल्टीमीडिया हॉटकीज के साथ आती है और उसे कीबोर्ड पर अच्छे से डिपिक्ट भी किया गया है। साथ ही कीबोर्ड ऑल की एंटी घोस्टिंग के साथ भी आती है, पर इस कीबोर्ड में भी फैक्ट्री कस्टम गेमिंग प्रोफाइल्स देखने को नहीं मिलती। तो कुल मिलाकर यहाँ पर बिल्कुल साफ हो जाता है कि शैडो ब्लेड को डेडिकेटेड मीडिया नॉब, डिफरेंट गेम प्रोफाइल्स और ऑल की एंटी घोस्टिंग के कारण 3 पॉइंट्स मिलते हैं। एंटी स्पोर्ट्स MK3400 V2W को मीडिया हॉटकीज के यूजेबिलिटी के कारण सिर्फ 1 पॉइंट मिलता है और कॉस्मिक बाइट CVG के 16 को मल्टीमीडिया हॉटकीज और ऑल की एंटी घोस्टिंग के कारण 2 पॉइंट्स मिलता है। तो नया स्कोर बन जाता है शैडो ब्लेड एट 7 पॉइंट्स, MK3400 V2W एट 4 पॉइंट्स एंड फायरफ्लाई एट 6 पॉइंट्स। और इसी के साथ हम आ गए हैं आज के इन एक से एक गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड के कंपैरिजन वीडियो के आधे पड़ाव पर, जहां पर हम बात करेंगे पोलिंग रेट्स, यानी कि वो स्पीड जिस पर आपका कीबोर्ड आपके पीसी या लैपटॉप से कम्युनिकेट करता है। यहाँ मामला टाई का है दोस्तों, क्योंकि ये तीनों ही कीबोर्ड्स 1000 हर्ट्ज के ब्लेजिंगली फास्ट कम्युनिकेशन रेट पर कम्युनिकेट करता है और इसीलिए इन तीनों ही कीबोर्ड्स को मिल जाते हैं +1 पॉइंट्स। तो नया स्कोर हो जाता है रेडगियर के लिए 8 पॉइंट, एंटी स्पोर्ट्स के लिए 5 पॉइंट एंड कॉस्मिक बाइट के लिए 7 पॉइंट्स।
नाउ कमिंग टू मोस्ट अवेटेड फीचर ऑफ दिस एपिसोड यानी कि इन कीबोर्ड्स के बैक लाइटिंग की, तो दोस्तों यहाँ पर रेडगियर शैडो ब्लेड में स्टैटिक कलर एलईडी लाइट्स देखने को मिलता है, जिसमें यूजर हर एक इंडिविजुअल की के लाइट्स को तो बदल नहीं सकता, पर ये कीबोर्ड देता है टोटल 22 डिफरेंट एलईडी लाइटिंग मोड्स। साथ ही सरप्राइजिंगली ये कीबोर्ड 2 कस्टम लाइटिंग मोड्स भी एक्स्ट्रा देता है, जिसे यूजर फंक्शन +9 और फंक्शन +0 को दबाकर सेव कर सकता है। एक और बात, अगर यूजर चाहे तो फंक्शन प्लस इंसर्ट बटन के कॉम्बिनेशन से कीबोर्ड के मीडिया नॉब के लाइट्स को भी ऑन ऑफ या डिम कर सकता है। बट आई सीरियसली डाउट कि कोई वाकई इतने बेहतरीन दिखने वाले मीडिया नॉब्स के लाइट्स को बंद करना चाहेगा भी। एनीवेज, चेक आउट दीस 22 ऑसम लाइटिंग मोड्स ऑफ रेडगियर शैडो ब्लेड। अब जब आपने रेडगियर के सभी लाइटिंग मोड्स को देख लिया है, तो अब बात करते हैं एंटी स्पोर्ट्स MK3400 V2W के एलईडी लाइटिंग की। तो दोस्तों यहाँ पर इस कीबोर्ड में भी सेम स्टैटिक कलर एलईडी लाइट ही यूजर को देखने को मिलता है, जिसमें अगेन यूजर पर की कलर चेंज तो नहीं कर पाएंगे, पर हाँ इस कीबोर्ड में भी यूजर को 9 एलईडी लाइटिंग मोड्स देखने को मिल जाता है। लेकिन हमारी टेस्टिंग के दौरान एक्चुअली ये 9 लाइटिंग मोड नहीं बल्कि 12 लाइटिंग मोड्स हमें देखने को मिला। सो दोस्तों लेट्स चेक इट आउट।
नाउ कमिंग टू कॉस्मिक वाइट CBG के 16 फायरफ्लाई कीबोर्ड, तो दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा प्लस पॉइंट इस कीबोर्ड का ये है कि इस कीबोर्ड में एक्चुअली आपको फुल RGB LED लाइटिंग स्पेक्ट्रम देखने को मिलता है, यानी कि यूजर कीबोर्ड के किसी भी की को किसी भी कलर में बदल सकता है। साथ ही फायरफ्लाई 11 लाइटिंग एनिमेशन के साथ आता है। आइए देखते हैं इन लाइटिंग मोड्स को। दोस्तों अब जब आपने तीनों ही कीबोर्ड्स के लाइटिंग मोड्स को चेकआउट कर लिया है तो आइए दोस्तों अब इनको पॉइंट्स देते हैं। तो दोस्तों कीबोर्ड एलईडी लाइटिंग के मामले में देखा जाए तो रेडगियर शैडो ब्लेड को 22 एलईडी लाइटिंग मोड और कस्टम एलईडी लाइटिंग मोड को सेव करने की सहूलियत के कारण मिल जाते हैं पूरे 2 पॉइंट्स। एंटी स्पोर्ट्स के 12 लाइटिंग मोड्स के कारण इसे मिल जाता है 1 पॉइंट और कॉस्मिक बाइट के फुल RGB स्पेक्ट्रम और 11 एलईडी लाइटिंग मोड्स के कारण मिल जाता है इसे अगेन 2 पॉइंट्स। इसी के साथ हम आ गए हैं एपिसोड के 7वें पड़ाव पर, जो कि है सॉफ्टवेयर सपोर्ट की। तो दोस्तों यहाँ पर रेडगियर शैडो ब्लेड और एंटी स्पोर्ट्स MK3400 V2 में तो कोई भी ऑफिशियल सॉफ्टवेयर सपोर्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन रेडगियर शैडो ब्लेड के ही आइडेंटिकल कीबोर्ड फैंटेक MK852 के लिए फैंटेक कंपनी ने एक सॉफ्टवेयर बनाया है, जिसे यूजर चाहे तो वीडियो के नीचे दिए गए लिंक से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। उससे रेडगियर शैडो ब्लेड को भी ऑपरेट किया जा सकता है और डिफरेंट लाइटिंग मोड्स साथ ही मैक्रो कीज फंक्शनलिटी का लुत्फ भी उठाया जा सकता है। और जहां तक बात करें कॉस्मिक बाइट CBG के 16 फायरफ्लाई की, तो दोस्तों यहां पर यूजर को इस कीबोर्ड की डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर सपोर्ट एक्चुअली देखने को मिलता है, जिसका लिंक ऑफ कोर्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगेन देखने को मिल जाएगा। और हाल ही में कंपनी ने इस कीबोर्ड पर एक फर्मवेयर अपग्रेड भी पुश किया है, जिसे अगेन आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे ढूंढ पाएंगे। और इस सॉफ्टवेयर की यूज से यूजर न केवल फायरफ्लाई के ढेर सारे दूसरे एक्स्ट्रा लाइटिंग मोड्स को यूज कर पाएंगे, बल्कि यूजर मैक्रो कीज को रजिस्टर तो कर ही पाएंगे, साथ ही मीडिया हॉट कीज के नए सिरे से कॉन्फ़िगर भी कर पाएंगे। सो सॉफ्टवेयर कंपैटिबिलिटी के मद्देनजर रेडगियर शैडो ब्लेड को मिलता है 1 पॉइंट, एंटी स्पोर्ट्स MK3400 V2W को मिलता है 0 पॉइंट्स और कॉस्मिक बाइट CBG के 16 फायरफ्लाई को मिलता है 2 पॉइंट्स। बात करें अब अगर आज के वीडियो के 8वें पॉइंट पर, तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे इन कीबोर्ड्स के केबल क्वालिटी और लेंथ की। तो दोस्तों यहाँ पर तीनों ही कीबोर्ड्स 1.6 मीटर नाइलॉन ब्रेडेड केबल के साथ आ जाता है और मोर और लेस ये तीनों ही कीबोर्ड के केबल क्वालिटी एक जैसी ही है, इसलिए यहाँ पर सभी कीबोर्ड्स को मिल जाते हैं 1-1 पॉइंट्स। नाउ कमिंग टू सेकेंड मोस्ट अवेटेड क्वेश्चन कि भाई ये तीनों मैकेनिकल कीबोर्ड आखिर साउंड कैसे करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले बताता चलूं कि इन तीनों ही कीबोर्ड्स में ब्लू मैकेनिकल स्विच लगे हुए हैं, जो कि लाउड और काफी सेटिस्फैक्टरी साउंड प्रोड्यूस करते हैं, साथ ही ये काफी स्टर्डी भी लगते हैं। तो ये रहा आपके सामने इन तीनों ही कीबोर्ड्स के साउंड टेस्ट।
नाउ अब जब आपने इन तीनों ही कीबोर्ड्स के साउंड को सुन लिया है तो आप हमें कमेंट पे नीचे बताइए कि आपका चॉइस ऑफ कीबोर्ड इन अकॉर्डेंस टू साउंड कौन सा रहने वाला है। मुझे पर्सनली कॉस्मिक बाइट फायरफ्लाई की आवाज सबसे बढ़िया लगी, मे बी बिकॉज ऑफ इट्स थिक मेटल कोटिंग एंड रिजिड ओटेमो ब्लू स्विचेस। इसलिए मैं देना चाहूंगा शैडो ब्लेड और MK3400 V2W को 1-1 पॉइंट्स और फायरफ्लाई को 2 पॉइंट्स। तो दोस्तों अब हमारे पास नया टोटल है रेडगियर शैडो ब्लेड एट 13 पॉइंट्स, एंटी स्पोर्ट्स 3400 V2W एट 8 पॉइंट्स और कॉस्मिक बाइट CBG के 16 फायरफ्लाई लीडिंग विद 14 पॉइंट्स। नाउ कमिंग टू लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, हम बात करेंगे प्राइस टू वैल्यू रेशियो की। तो दोस्तों यहाँ पर रेडगियर शैडो ब्लेड Amazon पर 2499 रुपीज में 1 साल के वारंटी के साथ आती है और साथ ही Amazon में इसे रेटिंग दिया गया है 4.5 की। वहीं एंटी स्पोर्ट्स MK3400 V2W को Amazon पर 2099 रुपीज में खरीदा जा सकता है 1 साल वारंटी के साथ और Amazon में इसे मिला है 4 रेटिंग। वहीं कॉस्मिक बाइट CBG के 16 फायरफ्लाई 2268 रुपीज में अगेन 1 साल की वारंटी के साथ आता है और इसे लोगों ने Amazon पर दिया है 4.5 रेटिंग। और इन तीनों ही कीबोर्ड्स के Amazon और Flipkart के बेस्ट बाय लिंक्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। सो नाउ क्लियरली प्राइस टू वैल्यू रेशियो के हिसाब से शैडो ब्लेड को मिलता है 1 पॉइंट, MK3400 V2W को मिल जाता है 2 पॉइंट्स और फायरफ्लाई को मिल जाता है डेफिनेटली 3 पॉइंट्स। तो दोस्तों यहाँ पे सवाल उठता है कि इन तीनों कीबोर्ड्स में से मुझे पर्सनली कौन सा कीबोर्ड पसंद आया या आपको कौन सा कीबोर्ड लेना चाहिए। कहीं इधर उधर की बात नहीं करूंगा, सीधे पॉइंट पे बताऊंगा कि आपको कौन सा कीबोर्ड सबसे बढ़िया लेना चाहिए। इस बजट में आएगा 2000 रुपए, 2500 रुपए अगर आपका बजट है तो आपको सीधे सीधे आंख बंद करके कॉस्मिक बाइट CBG के 16 फायरफ्लाई लेना चाहिए अगर आपको एतराज नहीं है कॉम्पैक्ट कीबोर्ड से, क्योंकि ये कीबोर्ड कॉम्पैक्ट है, फुल 104 कीज के साथ नहीं आती है, लेकिन बहुत ही अच्छा है कीबोर्ड, बहुत हेवी वेट है, बहुत सॉलिड रॉक सॉलिड फील देता है हाथ के अंदर और डेस्क पे बहुत अच्छा लगता है। मिनिमल जो लुक चाहते हो डेस्क के अंदर उनके लिए काफी अच्छा है। वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए वो लोग जो कि 104 कीज के कीबोर्ड ढूंढ रहे हैं, फुल स्केल कीबोर्ड की बात कर रहा हूँ, वो कीबोर्ड अगर ढूंढ रहे हो और आपका डेस्क अलाउ करता है इतने बड़े कीबोर्ड के लिए तो आपको कहीं और नहीं देखना चाहिए। रेडगियर का शैडो ब्लेड इज द बेस्ट वन। ऊपर से उसमें जो वॉल्यूम नॉब है जिसमें कलर आप LED देख सकते हो, डिफरेंट मूड्स चेंज कर सकते हो, वो तो सोने पे सुहागा है। तो ये तो रही मेरी वर्डिक्ट। बाकी अगर इसके अलावा भी बहुत सारे कीबोर्ड्स हैं, आप सबको पता है मार्केट में, मैंने 3 बेस्ट लेके आया था। इसके अलावा अगर छूट जाता है मेरे से कोई तो निस्संदेह आप नीचे मुझे कमेंट करके बता दो कि आपके नज़र में वो कौन सा कीबोर्ड है जो कि टेकबॉक्स हिंदी में आपको देखना है अगले एपिसोड में। दोस्तों इसी के साथ आशा है आपको हमारा ये बेहद ही मेहनत और प्यार से बनाया हुआ एपिसोड भी आ गया है पसंद। और अगर बाकी पसंद आया तो देर किस बात की है, इस वीडियो को फटाफट से लाइक करके हमें बता दीजिए और साथ ही हमें आपके अपनों से मिलाने के लिए इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा और साथ ही यूट्यूब को भी बता दीजिए कि आपने अब क्वालिटी कंटेंट देखना भी शुरू कर दिया है, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए। आज के लिए बस इतना ही मेरे दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नए एपिसोड में कुछ बेहद ही बेहतरीन व दिलचस्प गैजेट्स के साथ। तब तक रखिए आप अपना और अपने गैजेट का ख्याल। हैप्पी गैजेटिंग।